A very good morning to all of you. I welcome you to this session of heat transfer. In the last session, we have discussed about radiation heat transfer between black surfaces. Today we have seen the concept of radiosity, which we will be using while calculating or while understanding the concept of space resistance and surface resistance. So once again we'll have a recapitulation of the concept of radiosity. So radiosity is like radiosity is the amount of radiation leaving a surface. So only we are considering a surface. We have talked about black bodies, and I have taught you about gray surfaces and diffuse surface. So we will be studying gray and diffuse surfaces. Okay, so this is a gray surface, gray and diffuse surface, and we have assumed that this is opaque also. Opaque means its transmissivity will be equal to zero. Okay, no. Transmissivity we have denoted by tau. Transmissivity is equal to zero. So if some radiation is incident upon it, suppose this is the incident radiation, it will reflect it in another direction, and the reflected part will be equal to reflectivity into, if gi is the amount of radiation incident on this body, so the reflected part will be rho. We have denoted reflectivity by rho, and gi is the incident radiation. Also, this body will be emitting radiation, and that will be equal to emissivity of this body and black body radiation. Okay, so so I is we are denoting this surface by I, and gi is the radiation incident on this surface. So if we want to calculate the radiosity for this body, so j will be equal to epsilon eb, sorry, it was eb, epsilon into eb I, if the surface is I, minus, sorry, plus rho into gi. Okay, so again, if you want to write here epsilon into ebi plus rho, in place of rho we can write, if transmissivity is equal to 0, alpha plus rho is equal to 1, rho is equal to 1 minus alpha, and according to the Kirchhoff's law, alpha is equal to emissivity. So in place of rho we can write rho is equal to 1 minus epsilon. So here we can write 1 minus epsilon is equal to into gi, and from here this is radiosity, and we will need the value of gi in further calculation. So we will directly calculate here, that will be equal to j minus epsilon ebi divided by 1 minus epsilon. This is the value of gi. We will be needing this value. So now we want to calculate, suppose we have a surface, again we have a surface, we have this surface, and we want to calculate for this surface some radiation is emitting, getting emitted by this surface. Only this is the surface. Okay, I am making the same diagram here, and we will be calculating g I into 1 minus epsilon, and here eb into epsilon or I, and we will be calculating net radiation heat transfer to or from a surface.
Okay. Net radiation heat transfer to or from a surface will depend upon whether the emitted radiation is greater than the absorbed radiation or vice versa. Okay. To or from will depend upon the magnitude of these two quantities. Okay. So for that, if you have this surface, if you want to find Q net for this surface, okay, we are talking about this surface. After that, we'll be talking about two surfaces, net radiation heat transfer between two surfaces. So Q net for this surface will be equal to surface area of this body into epsilon emitted radiation into black body radiation minus, okay, for radiation emitted by this body, okay, radiation emitted by this body minus radiation incident on the body or on the body or surface. Okay, if this is a surface, so we have considered it as a surface, so we'll call it as a surface. On the body ki jagah hum likh sakte hain surface. Okay, so radiation incident on the entire surface, radiation leaving the surface minus radiation incident on the surface. Okay, further we'll be I'm sorry, so this quantity minus this quantity will give us the net radiation heat transfer. So AI, if you want to represent it by AI, EBI minus the radiation incident on the surface is GI. I'm sorry. We can, so, not this quantity. Radiation incident on the surface, no. I'm sorry. Radiation emitted minus radiation emitted minus radiation absorbed. Radiation absorbed. Okay, I'll write once again. I'll write. The net radiation heat transfer will be equal to the radiation leaving the surface minus, okay, it can be calculated by two methods. Either we'll calculate it by taking the difference between the radiation emitted by the body minus radiation absorbed by the body. Okay, radiation emitted minus radiation absorbed. माना यहां हमारी बॉडी से 10 किलो वाट एनर्जी गई और 2 किलो वाट एनर्जी हमारी बॉडी के पास आई, तो नेट डिफरेंस हम इसका जो नेट डिफरेंस होगा वही जो इन दोनों का डिफरेंस होगा वही हमारी बॉडी से या तो हीट ट्रांसफर हुआ होगा या हमारी बॉडी ने एब्जॉर्ब किया होगा. टू और फ्रॉम का मतलब यही है. या फिर इसको दूसरे तरीके से भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं. रेडिएशन लीविंग द सरफेस इज दिस प्लस दिस एंड दिस इज इक्वल टू द रेडियोसिटी. We have already calculated here. Radiation leaving the surface minus radiation incident on the surface. So it can be done by two methods. Q net will be either emitted radiation minus absorbed radiation or the second method is radiation leaving the surface minus radiation incident on the surface. Okay, दोनों से confuse नहीं होना है, दोनों से same ही quantity, same ही चीज आने वाली है,
सेम ही चीज आने वाली है. सो रेडिएशन लीविंग द सरफेस वी हैव कैलकुलेटेड वाज द रेडियोसिटी. रेडियोसिटी ओके, सरफेस एरिया इनटू द रेडियोसिटी माइनस रेडिएशन इंसिडेंट ऑन द सरफेस, ए आई इंटू जी आई. ओके, वी विल रिप्रेजेंट इट बाय ए आई. नाउ पुटिंग द वैल्यू ऑफ जी आई हेयर, विल पुट द वैल्यू हेयर एंड आफ्टर पुटिंग द वैल्यू हेयर विल सिंप्लीफाई इट एंड आई एम राइटिंग द डायरेक्ट वैल्यू ऑफ वट विल गेट फ्रॉम हेयर. ओके, ए आई जे आई माइनस ए आई, वट इज द वैल्यू ऑफ जी आई, विल बी इक्वल टू जे आई माइनस एप्सिलॉन इंटू ई बी आई ओवर वन माइनस एप्सिलॉन. सो आफ्टर सॉल्विंग दिस, इफ यू वॉन्ट टू सॉल्व, आफ्टर सॉल्विंग दिस विल गेट टेक ए आई कॉमन, टेक ए आई कॉमन एंड इफ यू टेक ए आई कॉमन, आफ्टर दैट यू हैव टू टेक द एलसीएम, यू विल मल्टीप्लाई इट हेयर, वन माइनस एप्साइलन इंटू जे आई, ए आई कॉमन ले लिया हमने, माइनस जे आई प्लस एप्साइलन इंटू ई बी आई डिवाइडेड बाय वन माइनस एप्साइलन. देखो ये कैंसिल हो जाए, ओ सॉरी नॉट दिस वन विल गेट कैंसल्ड. और आफ्टर सॉल्विंग दिस आई एम राइटिंग नाउ डायरेक्टली वी विल गेट ए आई इंटू ई बी आई माइनस जे आई इंटू एप्साइलन कॉमन आ जाएगा बाहर दोनों में से, और यहां पर आ जाएगा वन माइनस एप्साइलन. सो दिस इज द नेट हीट ट्रांसफर फ्रॉम और टू द सर्फेस. आप इस वाले मेथड से भी करके देख सकते हैं, दोनों से सेम आंसर आएगा. ठीक है, सो नाउ अगर हम, आप लोगों को याद होगा, हम ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग हीट ट्रांसफर को कुछ इस तरीके से लिखते थे. जो हीट ट्रांसफर जो हमने पहले से पढ़ दिया है, अगर आप इसको रेजिस्टेंस की फॉर्म में लिखना चाहते हैं तो ऊपर पोटेंशियल डिफरेंस होता है डेल्टा टी टर्म में, अगर आप इसलिए लिखना चाहते हो, या फिर ऊपर डिफरेंस होता है और नीचे आता है रेजिस्टेंस. ओके, तो अगर आप इसको रेजिस्टेंस यहाँ पर ऐसा आएगा, अगर आप इसको देखें, ये आपके पास ये डिफरेंस है. ठीक है, इस फॉर्म में अगर आप लिखना चाहते हैं, ये पोटेंशियल डिफरेंस ऊपर लिख लो, पोटेंशियल डिफरेंस, ये पोटेंशियल डिफरेंस आ गया, ये है हमारे पास पोटेंशियल डिफरेंस, और क्यू नेट इज इक्वल टू, देखो ई बी आई माइनस जे आई डिवाइडेड बाय आर. नाउ व्हाट दिस आर विल बी इक्वल टू, डिवाइड में लाना है, तो ये देखो आर क्या होगा, आर विल बी इक्वल टू वन माइनस एप्सिलॉन डिवाइडेड बाय ए आई इंटू ई. तो ये जो रेजिस्टेंस है, देखो मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब हम पढ़ेंगे आगे, तो जो एमिसिविटी है, ये अगर ये एमिसिविटी वन हो जाए तो आपका जो रेजिस्टेंस है वो जीरो के बराबर हो जाएगा. यानी आपकी जो बॉडी है वो ब्लैक बॉडी है, तो अगर ब्लैक बॉडी, अगर आपकी एमिसिविटी वन के बराबर है, यानी आपकी जो सरफेस है बॉडी की, जो सरफेस है वो सरफेस रेजिस्टेंस प्रोवाइड नहीं कर रही है हीट ट्रांसफर को. ओके, सो दिस रेजिस्टेंस इज ऑफ सरफेस. ठीक है, सरफेस की बात कर रहा है. अगर एमिसिविटी किसी सरफेस की ही होती है, एक चीज ये आप लोगों को पता होना चाहिए, एमिसिविटी इज ऑफ अ सरफेस. सो अगर सरफेस की एमिसिविटी ज्यादा हुई तो
सरफेस हीट ट्रांसफर को रेजिस्टेंस कम देगा. सो दिस रेजिस्टेंस ऑफ दिस रेजिस्टेंस दैट द सरफेस प्रोवाइड्स टू हीट ट्रांसफर इज नोन एज सरफेस रेजिस्टेंस एंड द सरफेस रेजिस्टेंस इज रिप्रेजेंटेड इज डिनोट इज गिवन बाय 1 माइनस एप्सिलॉन डिवाइडेड बाय सरफेस एरिया ऑफ दैट पर्टिकुलर सरफेस डिवाइडेड बाय एमिसिविटी ऑफ द सरफेस. सो दिस इज द एस आर सरफेस, दिस इज सरफेस रेजिस्टेंस. नाउ ऑल्सो वी हैव डिस्कस दैट फॉर रेडिएशन हीट ट्रांसफर बिटवीन टू सरफेस वी नीड रेडिएशन हीट ट्रांसफर इज बेस्ट व्हेन देर इज वैक्यूम. ओके, बट इफ देर इज नॉट वैक्यूम और वैक्यूम की तो बात ही नहीं करेंगे, क्योंकि जो हमारे ऑलमोस्ट गैसेज होते हैं वो ज़्यादा पार्टिसिपेट नहीं करती है हीट ट्रांसफर में. बट मैंने आपको बताया था कि एक सर्फेस छोटी है और इन दोनों के बीच में अगर डिस्टेंस है तो ज़रूरी नहीं है जो यहाँ से रेडिएशन निकल रहे हैं वो सारे यहाँ टकराए. तो ये जो स्पेस है बीच में, स्पेस अगर ये पास होगी इसके, अगर जितनी पास होगी उतना स्पेस कम होता जाएगा और हमारी इस सर्फेस से निकलने वाली रेडिएशन डायरेक्टली इस पर टकरा सकती है. जितनी यहाँ से निकल रही हो सारी टकराने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है. बट इफ देर इज ए स्पेस बिटवीन टू सर्फेसेज दैट स्पेस विल ऑल्सो प्रोवाइड सम रेजिस्टेंस टू हीट ट्रांसफर. विल बी डिस्कसिंग दैट ऑल्सो, विल बी डिस्कसिंग दैट ऑल्सो. ये स्पेस रेजिस्टेंस है, इसके बाद सर्फेस रेजिस्टेंस, सॉरी दिस इज सर्फेस रेजिस्टेंस, इसके बाद हम स्पेस रेजिस्टेंस को देख रहे हैं. ये आपको पता होना चाहिए. नाउ इफ यू टॉक अबाउट हीट ट्रांसफर बिटवीन टू सर्फेसेस, इसके लिए हम फिर दो सर्फेसेस को कंसिडर करते हैं. ये बिटवीन एनी टू सर्फेसेस हैं हमारे पास, दो सर्फेसेस आपने कंसिडर करी. अब हम स्पेस सर्फेस रेजिस्टेंस की बात नहीं करेंगे. अब अभी हमें जो बीच में स्पेस है ये क्या रेजिस्टेंस प्रोवाइड करा रहा है उसके लिए देखना है. तो दिस इस बॉडी को अगर हम 1 मान ले, इसको 2 मान ले, इट्स टेम्परेचर विल बी T1, T1 और T2 इनके टेम्परेचर्स हैं, EB1 एंड EB2, Epsilon 1 एंड Epsilon 2. ठीक है, तो इन दोनों के बीच में जो रेडिएशन हीट ट्रांसफर होना है वो क्या होगा. देखो मैं आपको पहले बता देता हूँ, Q12 मैंने आपको बताया था, Q1 to 2 विल बी इक्वल टू माइनस Q2 to 1. ठीक है, सो इस बॉडी से निकलने वाले रेडिएशन जो है इस बॉडी की तरफ जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं, और वहां से आने वाले रेडिएशन इधर की तरफ आ रहे हैं. सो इट डिपेंड्स अपॉन द व्यू फैक्टर हाउ मच, व्हाट अमाउंट ऑफ द फ्रैक्शन ऑफ रेडिएशन लिविंग दिस सरफेस विल स्ट्राइक दिस सरफेस एंड द रेडिएशन लिविंग दिस सरफेस विल स्ट्राइक दिस सरफेस. नाउ Q1 to 2 विल बी इक्वल टू रेडिएशन लिविंग सरफेस 1 दैट स्ट्राइक्स सरफेस 2 माइनस रेडिएशन लिविंग 2 दैट स्ट्राइक्स सरफेस 1. नाउ इट्स वेरी सिंपल, रेडिएशन लिविंग सरफेस 1 दैट स्ट्राइक्स directly the surface 2 will be equal to now again check the radiation leaving this surface will be equal to the radiation emitted by this body as well as the radiation reflected by this body, and for this we'll also consider the reflected part. So the radiation emitted plus the reflected part is equal to radiosity. ठीक है, और यहाँ पर भी if this is J1
So summation of these two part will be equal to J2. This is the reflected part. This is the reflected part. Okay. So radiation leaving the surface one that strike directly will be equal to J1 into A1. This is the radiation leaving the surface one. But how much of this radiation is striking directly the radiation, the surface 2 will be determined by the view factor F1, 2 minus same we can write here J2 into A2 into F2, 1. Now we know from the reciprocity relation A1, F1, 2 will be equal to A2, F2, 1. So taking this common, we can write here A1 F1 2 J1 minus J2 Q. This is Q1 2. Now if you want to write it in the form of or in the analogy of electrical current flow, Q is again we can write here we can see from here this is the potential difference J1 minus J2 and Q12 J1 minus J2 divided by R. Now what will be the R here? R will be if you see R should be 1 upon A1 F1 2. Okay, this is A1 F1 2. So this is the resistance provided by the space between, or this is the resistance that has been or that is due to the space between these two surfaces. If there is no space between these two surfaces, then maybe the resistance will be zero, or the resistance can be zero. Okay, but it is not necessary always. If the both the bodies have different surfaces area, different surface areas, then there will be some space resistance always, because the radiation will not strike directly. The whole radiation will not strike directly. Some of the radiation will be dissipated or will not strike these surfaces. Like agar ek body choti hai aur ek body badi hai, yahan se to sari radiation is pe takra jayegi, par isse aane wali sari radiation nahi takra payengi. Isiliye kuch na kuch radiation, kuch na kuch space resistance wahan par rahega hi rahega. So we have seen two kinds of resistances. One was the surface resistance, second was the space resistance. Now, ये दो चीजें हमने देखी. अगर आप इनको ओपन करोगे ना, J1 minus J2 को इनको ओपन करोगे, तो ये थोड़े किसकी फॉर्म में आएंगे? यहां पर एमिसिविटी भी आएगी. अगर आप इसको देखोगे, अभी हम एक रिलेशन देखने वाले हैं, वो रिलेशन यहां से भी डेवलप किया जा सकता है. वो आप लोग देख लेना किस तरीके से आएगा. मैं आपको एक सिंपलीफाइड वर्जन में बताऊंगा, और फिर आप इसको देख लेना, इसको ओपन करके देख लेना, और वहां से आपको पता चल जाएगा कि हमने वहां से आप वेरीफाई भी कर सकते हैं कि हमने सही किया है नहीं किया. सो अगेन वी हैव, it is taught like this, so I am teaching you like this. Heat transfer between two surface enclosure, मतलब दो surface से बनने वाला जो enclosure है, देखो ये खाली topic add कर दिया है, हमने पढ़ लिया है, जो पढ़ना है हमने वो पढ़ लिया है, but still
we are studying it. Suppose we have two surfaces, surface one and blue se acha lagega. Okay, the blue part is for surface one, surface two, and the green part is for surface two. Now the surface one has emissivity epsilon one, this has epsilon two. Surface area A1, surface area A2. ओके अगर हम एक एनलार्ज वर्जन देखें इनका, तो इन दोनों के बीच में अगर आप हीट ट्रांसफर देख रहे हो, सो दिस सरफेस विल प्रोवाइड सम रेजिस्टेंस टू हीट ट्रांसफर, ऑल्सो दिस स्पेस प्रेजेंट हेयर, दिस स्पेस प्रेजेंट हेयर विल प्रोवाइड रेजिस्टेंस, दिस रेजिस्टेंस इज फॉर द स्पेस एंड the third resistance is the third resistance is the resistance provided by this surface. This is 2, this is 1. So if you check the first one, we can say that this body was emitting the radiation EB1 and this body was emitting the radiation EB2. हमें इतना ही पता है. अब हम रेडियोसिटी में नहीं जाएंगे. रेडियोसिटी का कॉन्सेप्ट हमने इसलिए पढ़ा ताकि हमें सरफेस रेजिस्टेंस और स्पेस रेजिस्टेंस का कॉन्सेप्ट समझ आ जाए. ये जो हमने यहाँ पर पढ़ी है वो हम यहाँ से भी ला सकते हैं, बट ये सिंप्लीफाइड फॉर्म था, यहाँ से समझना आसान था, इसीलिए हमने यहाँ से समझने की कोशिश करी. ठीक है, नाउ देखो ये वाली जो बॉडी है ये रेडिएशन एमिट कर रही है EB1, और ये वाली जो बॉडी है रेडिएशन एमिट कर रही है EB2. अब अगर EB2 EB1 से ज्यादा होगा तो द हीट ट्रांसफर, नेट हीट ट्रांसफर विल बी फ्रॉम 2 टू 1, एंड इफ EB1 इज ग्रेटर देन EB2, नेट हीट ट्रांसफर विल बी फ्रॉम सरफेस 1 टू 2. ओके, ये कोई भी बॉडी हमेशा जो रेडिएशन एमिट है वो EB1 करेगी, बट अगर उसकी एमिसिविटी कुछ और है तो हमें उसकी एमिसिविटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. बट हमें भी अज्यूम कर रहे हैं कि ये सरफेस EB1 एमिट कर रही है, बट ये कुछ रेजिस्टेंस प्रोवाइड कर रही है, वो रेजिस्टेंस हम यहां पर अकाउंट में ले रहे हैं. तो जो रेजिस्टेंस है इस सरफेस का वो क्या होगा, 1 माइनस एप्सिलॉन 1 डिवाइडेड बाय एप्सिलॉन 1. नाउ देयर इज अ रेजिस्टेंस प्रोवाइडेड बाय द स्पेस बिटवीन दीज टू सरफेसेस, एंड दैट रेजिस्टेंस कैन बी रिटन इक्वल टू 1 अपॉन A1 एफ 1 टू 2, और आप दूसरे फॉर्म में भी लिख सकते हैं 1 अपॉन ए टू एफ 2 टू 1. ऑल्सो हेयर यू हैव टू मल्टीप्लाई बाई A1 बिकॉज दिस इज द सरफेस रेजिस्टेंस ऑफ दिस सरफेस, एंड दिस सरफेस रेजिस्टेंस प्रोवाइडेड बाई दिस सरफेस विल बी इक्वल टू 1 माइनस एप्सिलॉन 2 डिवाइडेड बाई एप्सिलॉन 2 इंटू A2. इससे पहले वाले से आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना, यहां से भी ये जो फॉर्मूला अभी हम लिखने वाले हैं यहां से भी ये फॉर्मूला लाया जा सकता है. तो ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना बिटवीन टू सरफेस एनक्लोजर, इनसे कंफ्यूज नहीं होना है. हीट ट्रांसफर बिटवीन, अगर वो आपसे टू सरफेसेस की बात करेगा तो आपको ये याद रखना है, हमारे दो बॉडीज के बीच में जब हीट ट्रांसफर हो रहा होगा देयर विल बी टू काइंड्स ऑफ रेजिस्टेंसेज, स्पेस रेजिस्टेंस एंड सरफेस रेजिस्टेंस. सो इफ देयर आर टू सर्फेसेज देर विल बी टू सर्फेस रेजिस्टेंसेज एंड वी हैव अकाउंटेड देम, नाउ अकाउंटेड फॉर देम. नाउ इफ यू वॉन्ट टू राइट द हीट ट्रांसफर Q1 to 2, दैट शुड बी इक्वल टू EB1 माइनस EB2. ठीक है, ये दोनों क्या है मैं आपको बता रहा हूं फिर.
ये ई बी वन माइनस ई बी टू रिप्रेजेंट क्या कर रहा है, पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस। एंड व्हाट इज द रेजिस्टेंस हेयर, ये सारे सीरीज में है, इनको ऐड करना है हमने, ठीक है। वन माइनस एप्सिलॉन वन डिवाइडेड बाय ए वन इंटू एप्सिलॉन वन प्लस वन अपॉन ए वन एफ वन टू प्लस वन माइनस एप्सिलॉन टू डिवाइडेड बाय ए टू इंटू एप्सिलॉन टू। इस रिलेशन से, इस रिलेशन को यूज करके आप रेडिएशन हीट ट्रांसफर के सारे क्वेश्चन कर सकते हो बिटवीन टू सर्फेसेस, ठीक है। थ्री सर्फेस एनक्लोजर हमारे कोर्स में नहीं है, सो हम उसकी तरफ नहीं जाएंगे। और ई बी वन माइनस ई बी टू की जगह आप क्या लिख सकते हो, सिग्मा टी वन टू द पावर फोर माइनस टी टू द पावर फोर अगेन वन माइनस एप्सिलॉन वन बाय ए वन एप्सिलॉन वन प्लस वन अपॉन ए वन एफ वन टू प्लस वन माइनस एप्सिलॉन टू बाय ए टू इंटू एप्सिलॉन टू। अगर आप यहाँ से ए वन कॉमन लेते हो, ए वन कॉमन लेते हो तो रिलेशन थोड़ा चेंज हो जाएगा। ए वन कॉमन लोगे तो यहाँ पे ए वन बाय ए टू आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो हमारा आज का सेशन था, इसमें हमने क्या देखा, वी टॉक्ड अबाउट द कॉन्सेप्ट ऑफ सरफेस रेजिस्टेंस, आफ्टर दैट वी टॉक्ड अबाउट द कॉन्सेप्ट ऑफ स्पेस रेजिस्टेंस, एंड After that, we saw how can we calculate heat transfer between net heat transfer or heat transfer between two surfaces. इसके ऊपर फिर इसके बाद हम next session में इनके ऊपर based कुछ question करेंगे, numerical question. और almost this chapter is chapter almost ख़त्म हो चुका है हमारा जो रेडिएशन का जो हमारा चैप्टर है वो ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है। इसके बाद एक रेडिएशन शील्ड वाला जो कॉन्सेप्ट है हम वो भी पढ़ेंगे, ठीक है। सो सी यू ऑल इन द नेक्स्ट सेशन, थैंक यू एंड टेक केयर।